अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। जी, आज मेरे पास एक सिंपल बिल्कुल सादा रिसीवर आया है जिसकी आउटपुट आवाज़ इसमें नहीं आ रही। तो आज इसका आवाज़ का फ़ॉल्ट हम इसी वीडियो में सलूशन इसका करेंगे। तो आप देख लें, यहाँ पे चैनल भी चल रहा है लेकिन इसमें आवाज़ अभी क्लियर नहीं आ रही, तो बहुत ही कम। तो सबसे पहले इसका क्या होता है कि इसके जो आरसी पिन होती है, यहाँ पे मसलन कैपेसिटर वगैरह लगाते हैं, रेजिस्टेंस लगी होती है। तो इससे यानी कि इस आईसी से आवाज़ होके यहाँ पे आती है। तो यहाँ से तकरीबन रेजिस्टेंस से आपको आवाज़ इस आईसी में आती है और ये आईसी आगे आवाज़ देता है। तो इसके हम वोल्टेज वगैरह चेक करेंगे कि इसके वोल्टेज कितने। सबसे पहले तो इसको वॉश करना पड़ेगा क्योंकि इसमें काफ़ी सारी नमी वगैरह इसमें जा चुकी है, तो इसके शायद वोल्टेज का मसला आ रहा है, इसलिए शायद आवाज़ नहीं दे रहा। तो अभी इसको मैं वॉश करके फिर आपको दिखाता हूँ कि आवाज़ का अब सलूशन क्या करना है। अब बात यह है कि इस आईसी का जो ग्राउंड है ना, वो ग्राउंड ये वाला है और इसका तकरीबन प्लस पॉइंट ये, यहाँ पे पूरे वोल्टेज नहीं आ रहे। अभी आप देखेंगे तो कम से कम 1 वोल्ट से भी कम आ रहा है। तो अमूमन जो आईसी होते हैं ना, ऑडियो वाले आईसी, उसका 3 वोल्ट या 5 वोल्ट उसको करंट यहाँ से मसलन के मिलता है। तो अब हम इसके यानी कि ये पॉइंट उतार के इसका, तो इसको चेक करेंगे कि इसके जो यहाँ से वोल्टेज है वो कहाँ पर जा रहे हैं। तो अभी इसको उतार के चेक करते हैं इसके पॉइंट। तो यहाँ से इसके वोल्टेज हम देंगे तो तभी हमारा आईसी इसमें सही से आवाज़ निकालेगा। अब मैंने इसको उतार दिया है। यहाँ पे R232 का जैक लगा हुआ था। तो यहाँ पे अभी देखें कि यहाँ पे वोल्टेज हमें 1.5 वोल्ट मिल रहा है सारा। यहाँ पे देख लें, यहाँ पे तकरीबन 1.5 वोल्ट नहीं, 1 वोल्ट से भी कम मिल रहा है। यहाँ पे देख लें कि हमें 1 वोल्ट से भी कम मिल रहा है, लेकिन इसकी जो मसलन के ये रेजिस्टेंस है ना, ये वाली, तो यहाँ से आउटपुट देखें तो यहाँ से हमें काफ़ी ज़्यादा यहाँ से मिलता है। तो यहाँ से इसका कम से कम ये पॉइंट यहाँ से इसका ख़राब है। यहाँ से इसके वोल्टेज आएंगे तो फिर ही इसकी आवाज़ आएगी। अभी देखें, आवाज़ आ गई, बिल्कुल हमारे पास बिल्कुल ठीक आवाज़ आ रही है। तो ये वाला यहाँ से पॉइंट इसका बिल्कुल मिस है, इस वजह से इसकी आवाज़ नहीं आ रही। तो यहाँ पे इसको हम अब रीसोल्ड करेंगे। अब यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है वो 102 नंबर की लगी हुई है, तो उसकी जगह मैंने यहाँ पे 1K लगाया है। तो 102 1K ही बनता है, ये मैंने 1K की यहाँ रेजिस्टेंस लगा दी है। तो अब इसकी आवाज़ यहाँ पे बिल्कुल ओरिजिनल और क्लियर आएगी। तो अभी मैं रिसीवर को ऑन करके आपको इसकी आवाज़ भी चेक करवा देता हूँ। जी, तो आवाज़ आपने चेक कर ली। तो ज़्यादा देर में आवाज़ आपको इसकी चेक नहीं करा सकता क्योंकि बाद में वीडियो का कॉपीराइट आ जाता है आवाज़ का। तो अभी यहाँ पे देख लीजिए, चैनल भी चल रहा है और इसके साथ में आवाज़ भी आ रही है। तो अभी मैं आपको आईसी के वोल्टेज भी चेक करवा देता हूँ कि यहाँ पे कितने वोल्टेज हमें मिले हैं। तो 1K रेजिस्टेंस मैंने लगाई है, तो यहाँ पे 12 वोल्ट विन मिले हैं, जिससे हमारे आईसी की आवाज़ क्लियर हो चुकी है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके।